المبين والفرقان الحميد وقوله الحق يا ايها النبي انا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا صلوات باواز بلند پروردگار عالم اپنی پاک و پاکیزہ کتاب اپنی نورانی اور اپنی آسمانی کتاب قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے یا ایہا نبی اے نبی انا ارسلنا کا شاہدن ہم نے آپ کو گواہ بنا کر بھیجا ومبشرن اور جنت کی بشارت دینے والا بنا کر بھیجا ونذیرن اور دوزخ کے عذاب سے ڈرانے والا بنا کر بھیجا وداعین الی اللہ باذنہ اور اللہ کی طرف اس کے اذن سے اس کی اجازت سے دعوت دینے والا بنا کر بھیجا وسراجا منیرا اور اے میرے حبیب ہم نے تو آپ کو روشن چراغ بنا کر بھیجا۔ آئے مبارکہ کا آغاز ہو رہا ہے لفظ نبی سے، پر لفظ نبی بنتا ہے لفظ نبا سے، پر لفظ نبا کے معنی ہوتے ہیں خبر، اور نبی کہتے ہیں باخبر کو۔ نبی کس سے باخبر ہے؟ اس ذات واجب سے جو ذہن میں آتا نہیں، فکر میں سماتا نہیں۔ انسان کی عقل ایک حد تک سوچ سکتی ہے، ایک حد تک سمجھ سکتی ہے، اور وہ خدا ہے جو سمجھ میں آنے والا نہیں ہے، ایک جگہ رہتا نہیں ہے، پھر کیسے سمجھ آئے کہ وہ خدا کیا ہے؟ آواز قدرت آئی، اے میرے حبیب میں کسی کی سمجھ آنے والا نہیں ہوں، تو میرے وجود کی گواہی دیتا چلا جا، میں ذہنوں میں سماتا چلا جاؤں گا۔ اب جہاں جہاں لفظ نبی آئے گا وہاں تین باتیں خود بخود ابھر کر آ جائیں گی، کس کی طرف سے آ رہا ہے، کون آ رہا ہے، کس کی طرف جا رہا ہے۔ جس کی طرف سے آ رہا ہے وہ ہے خدا، اور جو آ رہا ہے وہ ہے نبی، اور جس کی طرف جا رہا ہے وہ ہے مخلوق۔ اور اللہ عقلی اور فکری طور پہ سب سے زیادہ اس کے قریب ہوگا، سب سے زیادہ اس کے نزدیک ہوگا، نبی سب سے زیادہ اس کے قریب ہوگا عقلی اور فکری طور پہ، جس کی طرف سے وہ آ رہا ہے۔ اور جس کی طرف سے وہ آ رہا ہے وہ کون ہے؟ وہ ہے خدا، وہ ہے اللہ۔ اور اللہ نام ہے کمال مطلق کے نقطۂ اول و آخر کا۔ اور غور و فکر کرنے والی بات یہ ہے کہ کمال کے قریب، کمال کے نزدیک کبھی بھی نقص نہیں جا سکتا، اس لیے کہ کمال کے قریب اگر نقص جائے گا، عیب جائے گا، تو پھر کمال کمال نہیں رہتا۔ پھر یہ آپ کو ماننا پڑے گا کہ نبی نبی بننے سے پہلے تمام ان نقائص سے پاک ہوگا جو بشر میں پائے جاتے ہیں، جو مخلوق میں پائے جاتے ہیں۔ باواز بلند صلوات، یہی وجہ ہے عزیزان گرامی، یہی وجہ ہے کہ ہمارے اصول دین میں توحید کے ساتھ عدالت ہے، یعنی اللہ ایک ہے اور اللہ عادل ہے، اور عدل الہی کا تقاضا یہ ہے کہ نبی معصوم ہوگا، عدل الہی کا تقاضا یہ ہے کہ نبی معصوم ہوگا۔ اور یہی وجہ ہے کہ جن کے اصول دین میں نبی معصوم نہیں ہوتا، پھر وہ نبی کو اپنے جیسا بشر سمجھتے ہیں۔ یہی نہیں، وہ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ علی نے فلاں کے پیچھے نماز پڑھی، علی نے فلاں کے پیچھے نماز پڑھی۔ نبی ہم جیسے بشر تھے۔ میں کہوں گا گھبرانے والی بات نہیں، آپ قرآن کے ماننے والے ہیں، ہم بھی قرآن کے ماننے والے ہیں، آئیے پھر فیصلہ قرآن سے کرتے ہیں۔ اللہ قرآن مجید میں کیا کہہ رہا ہے؟ افمن یہدی الی الحق احق ان یتبع، ایک وہ ہے جو حق کا راستہ بتلانے والا ہے، ام اللہ یہدی الا ان یہدی، دوسرا وہ ہے جو راستہ پوچھنے والا ہے، فما لکم کیف تعلمون، فیصلہ تم کرو کس کے پیچھے جاؤ گے، اس کے پیچھے جاؤ گے جو راستہ پوچھنے والا ہے، یا اس کے پیچھے جاؤ گے جو راستہ بتلانے والا ہے۔ پھر اللہ قرآن مجید کے سورہ سجدہ میں آگے بڑھ کے کہتا ہے، قرآن مجید کے سورہ سجدہ میں آگے بڑھ کے کہتا ہے، افمن کانا مومنن کمن کانا فاسقن لا یستوون، کیا تم جانتے ہو کہ مومن اور فاسق برابر نہیں ہوتے؟ پھر اللہ قرآن مجید کے سورہ حشر میں آگے بڑھ کے کہتا ہے، لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنہ، کیا تم جانتے ہو کہ جنتی اور جہنمی بھی برابر نہیں ہوتے؟ پھر قرآن مجید میں اللہ سورہ
मायदा पांचवे सूरे में आगे बढ़ के कहता है ला यस्तवी खबीस व तैयब, क्या तुम जानते हो कि खबीस और तैयब भी बराबर नहीं होते। अल्लाह कुरान मजीद में कहता है कि अंधा बीना बराबर नहीं, साया धूप बराबर नहीं, अंधेरा उजाला बराबर नहीं, रास्ता पूछने वाला रास्ता बताने वाला बराबर नहीं, मोमिन फासिक बराबर नहीं, जन्नती जहन्नुमी बराबर नहीं। अब खुदा सूरे जुमर में फैसला कर रहा है कुल हल यस्तवी लजीना यालमुन व लजीना ला यालमुन, मेरे हबीब कह दो कि आलिम और जाहिल बराबर नहीं। अल्लाह कहता मैं बर्दाश्त नहीं करता कि जाहिल आलिम के बराबर में खड़ा हो, मैं बर्दाश्त नहीं करता कि जाहिल आलिम के बराबर में खड़ा हो। अब फैसला आप खुद कीजिए। अल्लाह बर्दाश्त नहीं करता कि जाहिल आलिम के बराबर में खड़ा हो, फिर अल्लाह कैसे बर्दाश्त कर लेगा सलूनी सलूनी कहने वाला पीछे खड़ा हो, रोटियां मांग के खाने वाला आगे। बवाज़े बुलंद सलावत, क्या कहा नबी, नबी हम जैसा बशर। मैंने कहा कुरान की आयतें ख़त्म नहीं हुई। अल्लाह कहता है वनफजल बाज़ो बाज़ो फिलकुल, अल्लाह कहता है कि सारी सब्ज़ियाँ बराबर नहीं होती, उनजुर कैफ़ फजल बाज़ो लिमनल बाज़, अल्लाह कहता है सारे इंसान सारे बशर भी बराबर नहीं होते, कोई मुत्तकी है कोई फासिक है कोई मोमिन है। अल्लाह कहता सारे बशर सारे इंसान भी बराबर नहीं होते। फिर सूरह बकर में आगे बढ़ के कहता है अल्लाह के सारे रसूल भी बराबर नहीं होते। अल्लाह कहता सारे रसूल बराबर नहीं, सारी सब्ज़ियाँ बराबर नहीं, सारे इंसान बराबर नहीं, सारे इंसान बराबर नहीं, सारे बशर बराबर नहीं। अम्मा फैसला तो आपने खुद कर दिया कि सलमान अबू ज़र जैसा नहीं, अबू ज़र मिक़दार जैसा नहीं। तो जब नबी के दरबार में बैठने वाले सहाबी एक से ना हुए तो मोहम्मद तुम जैसा कैसे। जब नबी के दरबार में बैठने वाले सहाबी एक से ना हुए तो मोहम्मद तुम जैसा कैसे। अल्लाह ने कहा अल्लाह ने कहा मेरे हबीब मेरे वजूद की गवाही दो, मैं जहनों में समाता चला जाऊंगा। अल्लाह का हुक्म था, अल्लाह के हुक्म से अल्लाह के रसूल ने अल्लाह के पैगंबर ने दावत ज़ुलशीरा का इंतज़ाम किया। कहाँ किया दावत ज़ुलशीरा का इंतज़ाम रसूलल्लाह ने? कहाँ किया? अपने चचा अबू तालिब के घर में, अपने चचा अबू तालिब के घर में। और गौर व फिक्र करने वाली बात यह है कि मक्का शहर में दावत हो रही है जनाब अबू तालिब के घर में, जबकि मक्का शहर में अल्लाह का खुद का घर मौजूद है काबा। मैं कहूँगा मालिक दावत करानी है अपने घर में दावत करा, मेरे मालिक ये अबू तालिब के घर में दावत क्यों कराता है? मेरे मालिक ये जनाब अबू तालिब के घर में दावत क्यों? मेरे मालिक बनी इसराइल की बात आई तूने पके पकाए खाने नाजिल करे, मेरे मालिक अब दस्तरखान अबू तालिब का लेता है, दस्तरखान जनाब अबू तालिब का, रिस्क अबू तालिब का, घर जनाब अबू तालिब का। मेरे मालिक दावत करानी है अपने घर में करा, मेरे मालिक दावत करानी है अपने घर में दावत करा। मेरे मालिक ये जनाब अबू तालिब के घर में दावत क्यों? ये दावत ज़ुलशीरा है, इस्लाम की पहली दावत है। मेरे मालिक दावत करानी है अपने घर में करा, अपने घर में करा, अपने घर में करा। अजब नहीं आवाज़ कुदरत आए नहीं करा सकता। मैंने कहा मालिक क्यों? कहा इसलिए क्योंकि काबे में मौजूद थे बुत, और जहाँ बुत मौजूद हो वहाँ तौहीद का जिक्र नहीं होता, वहाँ इस्लाम की दावत नहीं होती। ये फिर मुझे कहने दो कि ये वो वक्त था जब रहमान के घर में बुत थे, तब भी इमरान के घर में बुत नहीं थे। जब रहमान के घर में बुत थे तब भी इमरान के घर में बुत नहीं थे। दावत ज़ुलशीरा का इंतज़ाम हुआ, अल्लाह के रसूल ने अपने चचा अबू तालिब के घर में दावत ज़ुलशीरा का इंतज़ाम किया। लोग आते थे खाना खाते थे, अल्लाह का रसूल कुछ कहना चाहता था बिना सुने फौरन कहते थे हमें आमना के बेटे की बात नहीं सुननी, हम नहीं सुनेंगे, चलो अपने घर को चलो, हमें आमना के बेटे की बात नहीं सुननी। तमाम काफिर बिना बात सुने ही चले गए। अगले दिन फिर दावत हुई, फिर काफिर आए, दावत खाई, फिर बात सुने चले गए, हमें आमना के बेटे की बात नहीं सुननी, चलो अपने घर की तरफ चलो। तमाम लोग अपने घर गए, जनाब अबू तालिब ये मंज़र देख रहे थे, जनाब अबू तालिब ये वाक़या देख रहे थे। अगले दिन दावत हुई, लोगों ने खाना खाया, रसूलल्लाह कुछ कहने के लिए खड़े हुए। जैसे ही अल्लाह का रसूल कुछ कहने के लिए खड़ा हुआ, फौरन एक तरफ से अबू लहब उठा, एक तरफ से अबू जहल उठा, कहा मैं आमना के बेटे की बात नहीं सुननी, चलो चलो अपने घरों की तरफ चलो। जैसे ही इन्होंने कदम आगे बढ़ाए जनाब अबू तालिब इनके सामने आए, कहा आज बात पूरी सुन कर जाओगे, आज बात पूरी सुन कर जाओगे, और अपने रसूल की तरफ भतीजे की तरफ नहीं। अरबी के दो जुमले हैं सैयद और यबनैया, यबनैया इस्तेमाल करते हैं अपने से छोटे के लिए,
और सैयद इस्तेमाल करते हैं अपने से बड़े के लिए, सरदार के लिए। जनाब अबू तालिब का ये तारीखी जुमला है, जनाब अबू तालिब ने अपने रसूल की तरफ देखकर कहा, कुम या सैयदी, ए मेरे सरदार खड़े होइए, ए मेरे आका खड़े होइए। मैं कहूँगा अबू तालिब कह सकते थे, कुम या बुनैया, ए मेरे बेटे खड़ा हो, ए मेरे भतीजे खड़ा हो, खुद से छोटे थे, कह सकते थे या बुनैया या बुनैया या बुनैया या सैयदी कहा। क्यों? क्योंकि जनाब अबू तालिब भी जानते थे घर में बच्चा नहीं पल रहा, घर में रिसालत पल रही है, घर में बच्चा नहीं पल रहा, घर में रिसालत पल रही है। बावाज़े बुलंद सलावात। घर में बच्चा नहीं पल रहा, घर में रिसालत पल रही है। आमना का बेटा मिंबर पर तुलू हुआ, ऐसा लग रहा था कि आबे वही से धुली हुई जबान से चश्मा फैज जारी है। अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, अय्युहन्नास, ए लोगो, मैं तुम्हारी तरफ अल्लाह का रसूल बनकर आया हूँ। बस ये सुनना था, तमाम काफिर शोर मचाने लगे, अरे देखो देखो कैसे नबूवत का दावा कर रहा है, ये कैसे रिसालत का दावा कर रहा है, ये तो हमारे खुदाओं की मुखालिफत कर रहा है, ये अपने खुदा की पैरवी के लिए ये नबूवत का दावा कर रहा है, ये रिसालत का दावा कर रहा है। इन्होंने शोर मचाना शुरू करा और एक बात कही कि आमना के बेटे, तुम नबूवत का दावा कर रहे हो, ज़रा देखो तुम रिसालत का दावा कर रहे हो, ज़रा हमें ये बताओ कि तुम नबूवत का दावा कर रहे हो, क्या तुम पर इस चीज़ का कोई गवाह है कि तुम नबी हो, तुम पर नबूवत का कोई गवाह है, तुम्हारी नबूवत का कोई गवाह है, तुम्हारी रिसालत का तुम्हारे पास कोई गवाह है। अब रसूलुल्लाह क्या करने आए थे, अल्लाह की गवाही देने आए थे। अल्लाह ने कहा था ना, मेरे हबीब मेरे वजूद की गवाही दो, मैं जहनों में समाता चला जाऊँगा। अब यहाँ नबी अल्लाह गवाही देने आए थे अल्लाह की, इन्होंने गवाह मांग लिया रिसालत का। जैसे ही इन्होंने कहा रिसालत का कोई गवाह है, नबूवत का कोई गवाह है, अल्लाह का रसूल परेशान हुआ। जब फौरन आयत नाजिल हुई, कुल कफा बिल्लाह शहीदन बैनी व बैनकुम व मन इंतहुल मुल्क किताब, मेरे हबीब घबराओ नहीं, तुम्हारी रिसालत की गवाही के लिए एक मैं खुदा काफ़ी हूँ, और दूसरा वो काफ़ी है कि जिसके पास पूरी किताब का इल्म है। मेरे हबीब घबराओ नहीं, एक मैं खुदा काफ़ी हूँ, तुम्हारी रिसालत की गवाही के लिए एक मैं खुदा काफ़ी हूँ, और दूसरा वो काफ़ी है कि जिसके पास पूरी किताब का इल्म है। अब ज़रा गौर कीजिए, अल्लाह ने जब रिसालत की गवाही की बात करी तो क्या लफ्ज़ इस्तेमाल किया। मैंने आयत पढ़ी थी शुरू में, या अय्युहन्नबी इन्ना अरसलनाका शाहिदन, जब रिसालत की नबूवत की गवाही की बात आती है अल्लाह लफ्ज़ इस्तेमाल करता है शाहिद, लेकिन जब खुद की गवाही की बात आती है अल्लाह लफ्ज़ इस्तेमाल क्या कर रहा है, कुल कफा बिल्लाह शहीदन बैनी व बैनकुम व मन इंदहुल मुल्क किताब, अल्लाह लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा है शहीद। एक तरफ अपनी गवाही की बात आती है तो अल्लाह लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा है शाहिद, लेकिन रिसालत की गवाही के लिए अल्लाह लफ्ज़ क्या इस्तेमाल कर रहा है, शहीद। यह अरबी के दो लफ्ज़ हैं और इन दोनों के मायने होते हैं गवाह, इन दोनों के मायने हैं गवाह, लेकिन इन दोनों में फ़र्क है। वो क्या फ़र्क है, आप मुझसे पूछिए क्या मजलिस हो रही है, मैं फौरन कहूँगा जी हाँ मजलिस हो रही है। आप मुझसे पूछे दलील क्या है, दलील क्या है, मैं कहूँगा दलील मैं खुद हूँ भाई, मैं मजलिस पढ़ रहा हूँ, मैं अपनी खिताबत का खुद चश्मदीद गवाह हूँ, आप भी चश्मदीद गवाह हैं, आप मुझे देख रहे हैं, यानी आप चश्मदीद गवाह हैं। आप बाहर जाकर किसी से पूछिए क्या मजलिस हो रही है, वो भी फौरन कहेगा हाँ मजलिस हो रही है। उससे पूछा जाए मजलिस हो रही है, सबूत क्या है, दलील क्या है, वो फौरन कहेगा सुनाई नहीं दे रहा, माइक में अभी तक आवाज़ आ रही है, खतीब अहले बैत की आवाज़ अभी तक आ रही है, यानी मजलिस हो रही है, वो मुझे देख नहीं रहा लेकिन फिर भी गवाही दे रहा है मजलिस की कि मजलिस हो रही है। आप भी गवाही दे सकते हैं कि मजलिस हो रही है, लेकिन आप तो मुझे देख रहे हैं, तो दो तरह के गवाह हो गए, एक वो जो चश्मदीद गवाह हो, एक वो जो अलामात दिखाए, आसार दिखाए, निशानियां दिखाए। शाहिद कहते हैं उस गवाह को जो अलामात दिखाए, आसार दिखाए, निशानियां दिखाए, और शहीद कहते हैं उस गवाह को जो चश्मदीद गवाह हो। आप मेरी खिताबत के शहीद गवाह हैं, चश्मदीद गवाह हैं, और जो मेरी आवाज़ सुन रहा है वो मेरी खिताबत का शाहिद गवाह है, शहीद गवाह नहीं है। अल्लाह कह रहा है मेरे हबीब तेरी रिसालत के दो गवाह हैं, तेरी रिसालत की गवाही के दो गवाह, एक मैं खुदा और दूसरा वो कि जिसके पास पूरी किताब का इल्म है। मैं कहूँगा मेरे मालिक,
जब तू अपने हबीब को, अपने नबी को, अपने पैगंबर को नबूवत दे रहा था, तब दे भी रहा था, तब देख भी रहा था। मेरे मालिक तू तो है चश्मदीद गवाह, तू तो है शहीद गवाह, लेकिन मेरे मालिक वो दूसरा गवाह कौन था जो मौके पर मौजूद था? भाई अल्लाह तो शहीद कह रहा है ना चश्मदीद गवाह, इसका मतलब ये है कि अगर दूसरा गवाह है तो वो भी मौके पर मौजूद होगा और नबी को नबूवत मिलते हुए अपनी आंखों से देख रहा होगा। मेरे मालिक वो कौन है कि जिसके पास पूरी किताब का इल्म है? कल आरिफ जैदी घबराओ नहीं, जरा आयत दोबारा पढ़ो, कुल कफा बिल्लाह शहीदन बैनी व बैनकुम व मन इंदहुल मुल किताब। हबीब तुम्हारी रिसालत की गवाही के लिए एक मैं खुदा काफ़ी हूँ, और दूसरा व मन इंदहुल मुल किताब, व मन काफ़ी है कि जिसके पास पूरी किताब का इल्म है। व मन इंदहुल मुल किताब, व मन काफ़ी है कि जिसके पास पूरी किताब का इल्म है। व मन इंदहुल मुल किताब, व मन काफ़ी है कि जिसके पास पूरी किताब का इल्म है। मेरे मालिक वो कौन मन है कि जिसके पास पूरी किताब का इल्म है? कल आरे जैदी पढ़ो सूरह मरियम 19वां सूरा, लायम लकुना शफाता इल्ला मन इत्तखाज़ंद रहमान आदा। अल्लाह कहता है जाओ क़यामत के दिन तुम्हें कोई नहीं बख्शाएगा इल्ला मन इत्तखाज़ंद रहमान आदा, बस एक मन है कि जिसने तुम्हारी बख्शिश का वादा हमसे पहले ही ले लिया। मैंने कहा मेरे मालिक अभी भी समझ नहीं आया। कल आरब जैदी पढ़ सूरह ताहा, व खशातु अलअस्मतो इल्ला रहमान फला तस्मो इल्ला हमसन यौमा जिल्लतन फ शफातो इल्ला मन अज़न अल्लाह रहमान व रज़ी अल्लाह कुल। अल्लाह कहता कयामत के दिन रहमान की पेशी में, मेरी पेशी में, जब सबकी ज़बानें चुप होंगी, जब सबकी ज़बानें काँप रही होंगी, जब सबकी बोलती बंद होगी, जब सबकी ज़बानें काँप रही होंगी, उस वक्त तुम्हारी तरफ से वो मन बोलेगा कि जिसकी ज़बान अल्लाह की ज़बान होगी। मैंने कहा मेरे मालिक अभी भी समझ नहीं आया। कल आरे जैदी पढ़ सूरह रहमान 55वां सूरा, कुल्लो मन अले अफन व यबका यो वजह रब्बे का जुल जलाल वल इकराम। अल्लाह कहता ज़मीन पे सब फना हो जाएंगे, बस वो मन बाकी रहेगा कि जिसका चेहरा अल्लाह का चेहरा है। मैंने कहा मेरे मालिक अभी भी समझ नहीं आया। कल आरे जैदी पढ़ आयतुल कुर्सी, मंजल लजी यशफहू इंदहू इल्ला बेइज़्ने। अल्लाह कहता किसकी मजाल है जो हमारी बारगाह में किसी की सिफारिश करे? बस वही मन करेगा कि जिसे हमने इजाज़त दी है। मैंने कहा मेरे मालिक अभी भी समझ नहीं आया। कल आरे जैदी पढ़ सूरह हदीद, वाले यालमुल्लाहु मन यंसरहु रसूले बिल गैब। अल्लाह कहता है एक मन है जो पर्दे में छुपकर रसूलों की मदद करता है। मैंने कहा मेरे मालिक अभी भी समझ नहीं आया। अल्लाह कहता है एक मन है जो बख्शवाएगा, एक मन है जिसका चेहरा अल्लाह का चेहरा है, एक मन है जिसकी ज़बान अल्लाह की ज़बान है, एक मन है जो पर्दे में छुपकर रसूलों की मदद करता है, एक मन है जो पर्दे में छुपकर रसूलों की मदद करता है, एक मन है कि जिसके पास पूरी किताब का इल्म है। मैंने कहा मेरे मालिक अभी भी समझ नहीं आया। कल आरे जैदी पढ़ सूरह बकर, व मिननास यशरी नफ्स उब्तगा मर्ज़ातिल्लाह। अल्लाह कहता है एक मन है जो बिस्तर पर लेटकर अल्लाह की मर्जी खरीद रहा है। अल्लाह कहता है एक मन है कि जो बिस्तर पर लेटकर अल्लाह की मर्जी खरीद रहा है। मैंने कहा मेरे मालिक, मेरे खालिक, तेरे कुरान का मन मेरी समझ नहीं आता। कल आरब जैदी तू चुप हो जा, मेरे मोहम्मद मैदान खुम में आकर लोगों को मन समझा दो, अली को अपने हाथों पर उठाकर मन समझा दो। मन कुन तो मौला फहाजा अली मौला। गदीर खून के मैदान, अली को अपने हाथों पे उठाकर मन समझा दो। मन कुन तो मौला फहाजा अली मौला। दावत ज़ुलशीरा में एक वादा रसूलल्लाह ने करा, जब तमाम काफिर चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे, तब अल्लाह के रसूल ने कहा कोई है जो मेरे इस काम में मेरी मदद करे? जो भी मेरी मदद करेगा वही मेरा वसी होगा, वही मेरा जानशीन होगा। तमाम काफिर खामोश हो गए। यह खामोशी को चीरती हुई अबू तालिब के बेटे की आवाज़ बुलंद हुई, या नबी अल्लाह मैं आपके इस काम में आपकी मदद करूँगा, और या नबी अल्लाह मैं आपसे वादा करता हूँ मैं आपके दुश्मनों की हड्डियाँ तोड़ कर रख दूँगा। या नबी अल्लाह मैं आपसे वादा करता हूँ मैं आपके दुश्मनों की हड्डियाँ तोड़ कर रख दूँगा। एक वादा करा रसूलल्लाह ने क्या, कि जो भी मेरे इस काम में मेरी मदद करेगा वही मेरा जानशीन होगा, वही मेरा वसी होगा। और एक वादा करा मौला अली ने कि मैं आपकी मदद करूँगा, हर कदम पर मैं आपकी मदद करूँगा। अब अली ने अपना वादा हर जगह निभाया, हर जगह अली ने वादा निभाया। हिजरत की रात आई, अली ने वादा निभाया। ओहद आई, अली ने वादा निभाया। खैबर आई, अली ने वादा निभाया।
खंदक आई, अली ने वादा निभाया। हर कदम पर, हर मुकाम पर अली ने वादा निभाया, अली ने वादा निभाया, अली ने वादा निभाया। अब गदीर खुम का मैदान था, अब बात नबी की थी कि अपना वादा निभाए। तभी तो अल्लाह ने न जाने अपने हबीब को कुरान मजीद में किस किस नाम से पुकारा, कभी यासीन कहा, कभी ताहा कहा, कभी मुजम्मिल कहा, कभी मुदस्सिर कहा, कभी सिराज मुनीर कहा, कभी बशीर मजीर कहा, कभी मसनद इलाहिया का बादशाह कहा, कभी सुल्तान हकीकी कहा, कभी इल्म अव्वल कहा, कभी नूर अव्वल कहा, कभी खल्के अव्वल कहा, कभी हुस्न अव्वल कहा, कभी ज़ुर्रियत इब्राहिम कहा, कभी मौलाए कुल कहा, कभी वल्लैल के ज़ुल्फ़ वाला कहा। लेकिन जब बात विलायत अली की आई, अल्लाह ने लहजा बदल लिया। क्या कहा? या अय्युह रसूल बल्लिग मा अंज़ला इलैका मिन रब्बिका वा इन लम तफ़अल फमा बल्लगत रिसालता। ऐ मेरे रसूल, ऐ मेरे रसूल, मैं मेरे रसूल वो पहुँचा दे जो तेरे रब ने तेरी तरफ नाजिल किया है, वो पहुँचा दे जो तेरे रब ने तेरी तरफ नाजिल किया है। अगर तूने ये काम करके ना दिखाया, अगर तूने ना दिखाया, अगर तूने ना दिखाया, अगर तूने ना दिखाया, फिर मेरे रसूल मैं समझूंगा तूने रिसालत को कोई काम अंजाम ही ना दिया। बावाज़े बुलंद सलावात। फिर मैं समझूंगा तूने रिसालत का कोई काम अंजाम ही ना दिया। अब अल्लाह का हुक्म था, नबी ने जो लोग आगे निकल गए थे उन्हें पीछे बुलाया, जो पीछे थे उन्हें आगे बुलाया, और जो साथ में थे उनका वहीं हलका बनवाया, उन्हें वहीं बिठाया और कजावों का मिंबर बनाया। ये तारीख में बड़ा अजीब मिंबर मिलता है जो कजावों का है। ऐसा मिंबर कहीं देखने को नहीं मिलता। मैं कहूँगा या नबी अल्लाह, जब आपको मिंबर बनवाना था तो किसी और चीज़ का बनवा लेते, ये कजावों का मिंबर क्यों बनवाया? या नबी अल्लाह, मिंबर बनाना था तो किसी और चीज़ का बनवा लेते, ये कजावों का मिंबर क्यों बनवाया, ये कजावों का मिंबर क्यों बनाया? अजब नहीं कि आवाज़ रसूल आए कि नादान न बन, मैं जानता था कि मेरे साथ कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं जो अक्सर मुझे छोड़ के भाग जाया करते थे और ये कहते थे या नबी अल्लाह हम नहीं भागे थे, हमें हमारा घोड़ा लेकर भाग गया था। या नबी अल्लाह हम नहीं भागे थे, हमें हमारा घोड़ा लेकर भाग गया था। मैंने ऊँटों की कजावें इसलिए उतरवा दी ताकि ये कल को मुझसे ये ना कहे या नबी अल्लाह आपने गदीर खुम के मैदान में क्या कहा, हमने सुना नहीं था इसलिए कि हमारा ऊंट हमें लेकर भाग गया था। इसलिए कि हमारा ऊंट हमें लेकर भाग गया था, मैंने ऊंटों की कजावे ही उतरवा दी। मेरे अजीज, अल्लाह का नबी मिंबर पर तुलू हुआ, इशारे से अली को बुलाया। अब जिन लोगों ने मिंबर पर रसूल को देखा था, जिन आदत थी मिंबर पर रसूल को देखने की, आज अली को देखा तो इनके तेवर बदल गए, इनके चेहरे के तेवर बदल गए। रसूल ने बड़ा लंबा खुतबा दिया, उसका भी एक फ़लसफ़ा था। एक बड़ा लंबा खुतबा देने के बाद अली को अपने हाथों पर उठा कर कहा, मन कुंतु मौला फहाज़ा अलीयुन मौला, मन कुंतु मौला फहाज़ा अलीयुन मौला। बस इतना कहा था कि एक मलाऊन शख्स आगे बढ़ा और उसने कहा, या नबी अल्लाह आपने अली को मौला बनाया है, ये बताइए ये फैसला आपका है या अल्लाह का, ये फैसला आपका है या अल्लाह का? नबी ने फौरन कहा, मैं तो वही है इलाही के बिना अपनी ज़बान को हरकत तक नहीं देता, ये फैसला तो अल्लाह का है। कहा, अच्छा ये फैसला अगर अल्लाह का है तो अल्लाह का अज़ाब मुझ पर आए, अगर ये फैसला अल्लाह का है तो अल्लाह का अज़ाब मुझ पर आए। फौरन आसमान से एक पत्थर आया जो इसके सर पर लगा, जिसकी वजह से ये मर गया। अब ज़रा एक वाक्य याद कीजिए कि शैतान ने क्या करा था, आदम को सजदा करने से मना करा और सजदा करने से मना करके क्या कहा कि मैं तुझे सजदा करूँगा, इसे सजदा नहीं करूँगा। इसने भी यही कहा था, मैं आपको मौला मानूँगा, अली को मौला नहीं मानूँगा। अच्छा, अल्लाह ने क्या किया शैतान के साथ, उसे कयामत तक के लिए बख्श दिया, कयामत तक के लिए छोड़ दिया। मैं कहूँगा मेरे खालिक, मेरे मालिक, मेरे खुदा, मुझे ये बता, तूने आदम के दुश्मन को तो बख्श दिया, अली के दुश्मन के लिए तूने अजाब नाजिल करा, अली के दुश्मन को तूने सज़ा दी। मेरे मालिक, आदम के दुश्मन को बख्श दिया, अली के दुश्मन को सजा दी। मेरे मालिक बताना क्या चाहता है, मेरे मालिक साबित क्या करना चाहता है? कल आरब जैदी साबित ये करना चाहता हूँ कि मैं खुदा इब्ने तुराब के दुश्मन को तो माफ़ कर सकता हूँ लेकिन अबू तुराब के दुश्मन को माफ़ नहीं कर सकता। बावाज़े बुलंद सलावात।
मैं इब्न तुराब के दुश्मन को माफ कर सकता, अबू तुराब के दुश्मन को माफ नहीं कर सकता। जब नबी ने खुतबा दिया तो एक बात और कही कि आज के बाद मलाऊन है वो शख्स जो अली से जंग करे, मलाऊन है वो शख्स जो आज के बाद अली से जंग करे। अब जरा सोचिए, अगर कोई अली से जंग करने के लिए ऊंट पर बैठकर आ जाए, अगर कोई अली से जंग करने के लिए ऊंट पर बैठकर आ जाए, अच्छा जब ये ऊंट पर बैठकर मोहतरमा आई तो मौला अली ने क्या कहा कि ऊंट के पैर काट दो। मोहम्मद बिन अबी बकर मालिक अश्तर आगे बढ़े, ऊंट के पैर काट दिए। एक शख्स आगे बढ़ा, या अली ये आपने क्या किया, या अली ये तो जानवर है, या अली ये तो बेखता है, या अली इसको तो लाया गया था, या अली ये तो जानवर था, या अली जानवर के पैर क्यों काटे, या अली जानवर के पैर क्यों काटे, ये तो बेखता था, या अली ये तो जानवर था। अली ने कहा खामोश, अगर ये जानवर होता तो मुझे पहचानता, अगर ये जानवर होता तो अली के मद्दे मुकाबिल ना आता, अगर ये जानवर होता तो अली से लड़ने ना आता। कह या अली ये जानवर नहीं था। कह नहीं या अली, फिर ये क्या था? कह ये शैतान था जिस पर ये सवार होकर आई थी, ये शैतान था जिस पर ये सवार होकर आई थी। आपने गौर नहीं किया इनके अब्बा हुजूर ने क्या कहा था कि मुझे मिंबर पे ना बिठाया करो, मुझ पर कभी कभी शैतान सवार हो जाता है, मुझे मिंबर पे ना बिठाया करो, मुझ पर कभी कभी शैतान सवार हो जाता है। अरे अजीब बात है, बाप पर शैतान सवार, बेटी शैतान पर सवार। बवाज़े बुलंद सलावात। कहते हैं जिक्र अली करते हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये मजलिस क्यों करते हैं? ये मजलिस 1400 सालों से मजलिस करते हुए आ रहे हैं, साबित क्या करना चाहते हैं, साबित क्या करना चाहते हैं? अरे साबित ये करना चाहते हैं, देखो आज भी हम हुसैन को भूले नहीं, इसलिए कि 1400 सालों से लेकर आज तक हुसैन जिंदाबाद थे, जिंदाबाद हैं और जिंदाबाद रहेंगे। और 1400 सालों से लेकर आज तक यजीद मुर्दाबाद था, मुर्दाबाद है और मुर्दाबाद रहेगा। बवाज़े बुलंद सलावात। मिलजुल कर बवाज़े बुलंद सलावात। का जिक्र अली करते हैं, मजलिसें करते हैं, लेकिन इतना खर्चा क्यों? थोड़ा कम में ही कर लिया करो, इतने महंगे महंगे तबर्रुक, इतनी महंगी महंगी मजलिसें। अरे ज़रा आगे का सोचो, ज़रा सोचो आगे क्या होगा, ज़रा सोचो फ्यूचर में क्या होगा, ज़रा सोचो मुस्तकबिल में क्या होगा। इतना खर्चा क्यों, ये महंगा तबर्रुक क्यों, ये ज़ाकरीन क्यों बुलाते हो, ये ज़ाकिर क्यों बुलाते हो, ये मरसी खान क्यों बुलाते हो, ये अंजुमन क्यों बुलाते हो, ये टेंट तंबू का खर्चा क्यों? अरे थोड़ी सी मजलिस कर लो, कम खर्चे में मजलिस कर लो। अरे खर्चे की चिंता वो करे कि जिसका अली जैसा इमाम ना हो। जनाब अम्मार मौला अली के पास आए और कहा या अली मैं बड़ा परेशान हूँ। कहा क्या हुआ? कहा या अली सर पे बहुत ज़्यादा कर्जा हो गया, या अली घर से निकलता हूँ कर्जदार घर के आगे ही बैठे रहते हैं, दरवाजे पर ही बैठे रहते हैं, या अली मैं घर से निकलता हूँ वो पकड़ लेते हैं। या अली अब तो आपकी ज़ियारत भी बहुत मुश्किल से होती है, या अली मैं गलियों में नहीं निकल पाता, मैं आपसे मिलने नहीं आ पाता, या अली कुछ मदद कीजिए, या अली कुछ मदद कीजिए। बस इतना कहना था, पास में एक पत्थर पड़ा हुआ था, अली ने कहा ज़रा वो पत्थर उठाओ। उन्होंने पत्थर उठाया, कहा कि इस पत्थर को अली कहो इस पत्थर से मेरा नाम लेकर के सोना बन जाए, इस पत्थर से मेरा नाम लेकर कहो कि सोना बन जाए। कहा जैसा कहा मौला आपने मैं बिल्कुल वैसा ही करूँगा। पत्थर हाथ में उठाया, कहा सोना बन जा अली के हुक्म से, पत्थर सोना बन गया। अब उन्होंने देखा कि पत्थर तो बहुत बड़ा था, वह पूरे का पूरा ही सोना बन गया। ये अली के चाहने वाले हैं जो बहुत ईमानदार होते हैं। कहा अली ये बहुत ज़्यादा हो गया है, या अली इतने की तो मुझे ज़रूरत नहीं है, या अली इतने की मुझे ज़रूरत नहीं है, ये बहुत ज़्यादा हो गया है।
का अच्छा ज़्यादा हो गया है तो फिर दोबारा से ऐसे हुक्म दो और कहो कि मौम बन जाए। उन्होंने कहा मौम बन जा अली के हुक्म से। वो पत्थर, वो सोना मौम बना। उन्होंने उसके दो टुकड़े किए, एक टुकड़ा वहीं पे रखा और एक टुकड़े को लेकर चलने लगे। कम वाला वहीं रखा, ज़्यादा वाला वहीं रखा और कम वाला लेकर चलने लगे। कम वाला वहीं रखा, ज़्यादा वाला वहीं रखा और कम वाला लेकर चलने लगे। एक मर्तबा मौला अली ने रोका और कहा मार ज़रा रुको, मुझे ये तो बताओ कि तुमने ज़्यादा वाला तो रख दिया, कम वाला लेकर जा रहे हो, मुझे ये बताओ आज का गुजारा तो हो जाएगा, कल क्या होगा, मुस्तकबिल में क्या होगा, फ्यूचर में क्या होगा, ज़रा सोचा नहीं। कम ज़्यादा वाला तो रख दिया, कम वाला लेकर जा रहे हो, मुस्तकबिल में क्या होगा, फ्यूचर में क्या होगा, आगे क्या होगा। अम्मार ने मुस्कुरा के कहा मौला कल की फिक्र वो करे जिसका आप जैसा मौला ना हो। बवाज़े बुलंद सलावात। मौला कल की फिक्र वो करे कि जिसका आप जैसा मौला हो, हमें कल की फिक्र नहीं, हमारा तो मौला अली। मेरे अज़ीज़, बस अपनी बात को तमाम करते हुए बस एक बात कहना चाहूँगा कि एक फिक्र, इंसान की एक फिक्र हज़ार सालों की इबादत से अफजल होती है। एक आलिम से पूछा गया वो कौन सी फिक्र है कि जो हज़ार सालों की इबादत से अफजल हो। उन्होंने कहा वो फिक्र है जो नौ मुहर्रम जनाब हुर ने करी थी। जनाब हुर की वो एक फिक्र हज़ार सालों की इबादत से अफजल थी, इसलिए कि वो फिक्र उन्हें दोज़ख़ से निकाल कर जन्नत की तरफ लेकर आई। जब मौला हुसैन ने ये देखा कि हुर का लश्कर प्यासा है, जनाब हुर प्यासे हैं, मौला अब्बास को आवाज़ दी, मेरे भाई अब्बास ज़रा मेरे करीब आओ। मौला अब्बास करीब आए, का मौला हुक्म का बाज ज़रा देखो, ये लश्कर प्यासा है, यह हुर का लश्कर प्यासा है, यह हुर भी प्यासा है। अब्बास हुर के लश्कर को पानी पिलाओ, अब्बास हुर को पानी पिलाओ, अब्बास फ़कत हुर के लश्कर को पानी ना पिलाना, इसके घोड़े भी प्यासे हैं, इसके जानवर भी प्यासे हैं, अब्बास इसके जानवरों को भी पानी पिलाओ। ज़रा देखिए अज़ीज़, हुसैन उस ज़ात का नाम है जो दुश्मन के जानवरों को भी प्यासा देखना मंजूर नहीं करते, जो जानवरों का भी इतना ख्याल करे। हाय उसकी सकीना कितनी प्यासी रही। जनाब सकीना ने कैद खाने में अपने भैया सैयद सज्जाद से कहा, ए भैया सैयद सज्जाद मुझे दफन उस जगह पर करना जिस जगह की मट्टी नरम। भैया प्यास का ये आलम है कि मेरे जिस्म के गोश्त ने मेरी हड्डियों को छोड़ दिया। अजीजान मोहतरम, नौ मुहर्रम की रात खैमे हुसैनी से अल्लाह तश की सदाएं बुलंद हुई, अल्लाह तश, अल्लाह तश, हाय प्यास, हाय प्यास। जनाब हुर के खैमे में ये आवाज़ें गई। जनाब हुर ने जब ये आवाज़ें सुनी अपने खैमे से बाहर आए, खैमे हुसैनी की तरफ देखा जहाँ से आवाज़ आ रही थी, हाय प्यास ने हमारी जान ले ली, हाय प्यास ने हमारी जान ले ली। जनाब हुर परेशान है, जनाब हुर कभी अपने खैमे में जाते हैं, कभी अपने खैमे से बाहर आते हैं, कभी खैमे में जाते हैं, कभी खैमे से बाहर आते हैं। एक मर्तबा जनाब हुर का बेटा जनाब हुर के करीब आकर कहता है, बाबा जान इतने परेशान क्यों हैं, बाबा जान इतना परेशान, मैंने आपको कभी नहीं देखा, बाबा जान इतने परेशान क्यों हैं। का मेरे लाल, मेरे एक तरफ जन्नत है, एक तरफ दोजख है, मेरी समझ नहीं आ रहा मैं दोजख में रहूँ या जन्नत की तरफ जाऊँ। का बाबा जान, समझदार आदमी जन्नत की तरफ जाना पसंद करता है। बस इतना कहना था, बस इतना कहना था कि जनाब हुर ने अपना इरादा किया कि वो सुबह को मौला हुसैन के खेमे की तरफ जाएंगे। जैसे ही सुबह नमूदार हुई, जनाब हुर खेमे हुसैनी की तरफ चले। ये जनाब हुर के बेटे ने जनाब हुर से पूछा, बाबा जान कहाँ जा रहे हैं? कहा मैं जन्नत की तरफ जा रहा हूँ। कहा बाबा जान, जब तक आप दोजख में थे मुझे साथ रखा, अब जन्नत जा रहे हैं बाबा जान, अकेले जा रहे हैं बाबा जान, मैं साथ जाऊंगा। जनाब हुर ने अपना बेटा लिया, जनाब हुर आगे चले। एक मर्तबा जनाब हुर रुके, जनाब हुर ने कहा, मेरे लाल मेरी आंखों पर पट्टी बांधे। कहा बाबा जान किस लिए? कहा इस गुर्बत का, हुसैन की इस गुर्बत का, हुसैन की इस मजलूमियत का मैं ज़िम्मेदार हूँ, मैं हुसैन से आँखें नहीं मिला सकता, लिहाजा तू मेरी आँखों पर पट्टी बांध। जनाब हुर आगे बढ़े, एक मरतबा फिर रुके। कहा मेरे लाल,
तू मेरे हाथों पर रस्सियाँ बांध दे, मेरे हाथों को बांध दे। का बाबा जान किस लिए, का मेरे लाल मुझे हुसैन की खिदमत में इस तरह से लेकर जा जैसे एक बादशाह के सामने कैदी को लेकर जाते हैं। हुसैन के बच्चे प्यासे हैं तो हुर की वजह से प्यासे हैं, अगर हुसैन हुर को पानी ना पिलाते तो आज हुसैन के बच्चे प्यासे ना होते। हुसैन ने मुझे भी पानी पिलाया, मेरे लश्कर को भी पानी पिलाया, मेरे जानवरों को भी पानी पिलाया। आज हुसैन के बच्चे प्यासे हैं, उसका जिम्मेदार मैं हूँ। तू मुझे हुसैन के सामने इस तरह से लेकर जा जैसे एक बादशाह के सामने एक गुलाम को लेकर जाते हैं, एक कैदी को लेकर जाते हैं। आ गए जनाब हुर मौला हुसैन के सामने। एक मरतबा जनाब हुर ने मौला हुसैन के कदमों पर आकर खुद को गिरा लिया, कहा आका हुसैन मुझे माफ़ कर दीजिए, आका हुसैन आपकी मजलूमियत का मैं जिम्मेदार हूँ, आपकी इस हालत का मैं जिम्मेदार हूँ, आका मैं आपको घेर कर लाया था, आका मैं खतावार हूँ, आका आप मुझे माफ़ कर दीजिए। बस इतना कहना था, मौला हुसैन ने हुर को उठाया, हुर की आंखों से पट्टी को हटाया, हुर के हाथों को खोला, हुर को सीने से लगा कर कहा हुर मेरे भाई मैंने भी माफ़ किया, मेरे खुदा ने भी माफ़ किया, हुर मैंने भी माफ़ किया, मेरे खुदा ने भी माफ़ किया। बस इतना कहना था, हुर हाथों को जोड़ के कहता है मौला बस एक मरतबा उस बीबी से और पूछ लीजिए, मौला जब मैंने आपके घोड़े की लगाम पकड़ी थी ना मौला, ऊंट पर बैठी एक बीबी के रोने की आवाज मेरे कानों में आई थी, मौला बस एक मरतबा उस बीबी से और पूछ लीजिए क्या उसने मुझे माफ कर दिया। बस इतना कहना था, ये खैमे का पर्दा उठा, बीबी फिजा बाहर आई। बीबी फिजा ने कहा और मुकद्दर तेरे अली की बेटियां तुझे सलाम कर रही है, अली की बेटियां तुझे सलाम कर रही है। बस इतना कहना था, हुर तड़पा, हुर ने अपने सर पे मातम करना शुरू किया। हाय अहले बैत की गुरबात, हाय अहले बैत पे ये कैसी घड़ी आ गई, शहजादियां गुलामों को सलाम कर रही हैं। जज़ाकुम रब्बकुम खैरन जज़ा, 10 मुहर्रम आई, हुर के बेटे ने जंग करी, हुर के बेटे ने कयामत की जंग करी। हुर का बेटा जंग करता जाता है, एक मरतबा हुर का बेटा कहता है बाबा मैं घोड़े से गिर गया, बाबा मैं घोड़े से गिर गया। बस इतना कहना था, हुर मैदान की तरफ दौड़े, हुर मैदान की तरफ दौड़े। हुर ने मैदान में अजीब मंजर देखा, हुसैन इब्ने अली हुर से पहले मैदान में मौजूद है। हुर के बेटे का सर हुसैन ने अपने जानू में रखा हुआ है। हुर के बेटे का माथा चूमकर हुसैन कहते हैं मेरे लाल तुझे प्यास तो नहीं लगी, मेरे लाल तुझे प्यास तो नहीं लगी। एक मरतबा मौला हुसैन हुर की तरफ देखकर कहते हैं हुर तू क्यों आया है, हुर तुझे नहीं मालूम तू बूढ़ा है ये जवान है, हुर तुझे नहीं पता बूढ़ा बाप जवान बेटे का जनाजा नहीं उठाता, हुर तू चला जा तेरे बेटे का जनाजा मैं लेकर आऊंगा, हुर तू चला जा तू बूढ़ा है ये जवान है, तुझसे जवान का लाशा उठाया नहीं जाएगा। मैं कहूंगा मौला, मैं कहूंगा हुर आपका भी मुकद्दर है, आपका भी मुकद्दर है, आपने अपने बेटे का जनाजा नहीं उठाया। लेकिन हाय हुसैन, करबला का वो मंजर, तपता हुआ सूरज, पुश्त पे अली अकबर, हुसैन रोकर कहते अली अकबर मैं बूढ़ा तू जवान, अली अकबर तेरे मरने से मेरी बीनाई चली गई। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन।